बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हकीम शाहिद कवाल आपकी खिदमत में हाजिर है एक बहुत ही ज़बरदस्त से नुस्खे के साथ। आज का नाज़रीन ये नुस्खा है खांसी रेशा बलगम के लिए। ऐसे मरीज जो कहते हैं कि उनकी खांसी रेशा बलगम ख़त्म नहीं होती, वो ये नुस्खा बनाकर इस्तेमाल करें और फ़ायदा उठाएँ। नाज़रीन इस नुस्खा के साथ आपने देसी एंटीबायोटिक कैप्सूल भी इस्तेमाल कर लेने। उसका मैंने इस वीडियो में यानी कि लिंक भी दे दूंगा और मैंने फेसबुक पर वो वीडियो अपलोड भी की हुई है। सर्च भी कर सकते हैं देसी एंटीबायोटिक कैप्सूल के नाम पर, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा, मैं इधर भी इंशाल्लाह उसका नुस्खा लिख दूंगा और मैं आपको बता भी देता हूँ। वो देसी एंटीबायोटिक का नुस्खा नाज़रीन, आपने 100 ग्राम हल्दी लेनी है, 50 ग्राम लेनी है राल सफ़ेद और 50 ग्राम लेनी है कुश्त शीरी। तीनों को आपने अच्छे तरीके से पाउडर करके बारीक पीस लेना है, यानी कि बारीक पीस लें। बारीक होने के बाद यानी कि आपने ये जो तीनों चीज़ें होंगी इसको आपने 500 मिलीग्राम के कैप्सूल में डाल लेना है। ये आपके देसी एंटीबायोटिक कैप्सूल तैयार हो गए। एक कैप्सूल सुबह इस्तेमाल कर लें, एक शाम को खा लें, खाने से 1 घंटा पहले ताज़ा पानी के साथ। और साथ नाज़रीन ये आपने शरबत तैयार करके इस्तेमाल करना है। मैं कहता हूँ कि इंशाल्लाह अगर आपकी खांसी पुरानी भी है, रेशा बलगम आती है, कच्ची रेशा आती है, सीने की जकड़न है, वो भी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। इसका जो नुस्खा है नाज़रीन वो आप नोट कर लें। यह है काकड़ा सिंगी। काकड़ा सिंगी आपको किसी भी देसी दवाखाना से आसानी के साथ मिल जाएगी। ये पनीर डोडा, इसको पनीर डोडी बोल देते हैं, पनीर का फल भी बोल देते हैं। ये आपने लेनी है 3 पाव। 1 पाव काकड़ा सिंगी, 3 पाव आपने लेने पनीर डोडी। और स्याह पुराना गुड़ लेना आपने 1 नंबर लेना है, क्योंकि 2 नंबर गुड़ भी काफ़ी आ रहा है। ये आपने लेने हैं 2 किलो, क्योंकि 2 नंबर चीज़ें काफ़ी कह सकते हैं कि तैयार हो रही हैं। अब उसकी वजह ये है कि गुड़ महंगा बिकता है, चीनी थोड़ी सस्ती है। जो लोग गुड़ तैयार करते हैं वो तैयारी के दौरान इसमें चीनी मिक्स कर देते हैं। एक तो कह सकते कि वो कहते हैं जी हमारी क्वालिटी ठीक हो गई, दूसरा वज़न बढ़ गया और उनका प्रॉफिट ज़्यादा हो गया। कोई लालची बड़ी बुरी बला होती है। लोग ऐसा काम करते हैं कि बंदा हैरान हो जाता है। तो पुराने वक्तों में जब भी लोग कहते हैं जी जो शुगर वाला मरीज़ है वो गुड़ वाली चाय पी ले या गुड़ वाला दूध पी ले या थोड़ा गुड़ खा ले, कुछ नहीं होता, शुगर अप नहीं होती, उनकी शुगर भी अप हो जाती है। वो फिर कहते हैं जी मीठा खाना नहीं चाहिए। भाई जी पता क्या चीज़ है, ये इसमें मिक्सिंग की होती है। बंदा जाए तो किधर जाए, क्योंकि इसमें भी लोग चीनी मिक्स करते हैं जब गुड़ तैयार किया जाता है। बाकी आप किसी भरोसे वाले बंदे से 1 नंबर खालस गुड़ ले लें। तो ये आपने लेना है 2 किलो। 5 किलो नाज़रीन आपने पानी लेना है। 5 किलो पानी में आपने पनीर डोडी और काकड़ा सिंगी भिगो देनी है कम से कम 24 घंटे के लिए। 24 घंटे के बाद आपने इसको हाथों से मसल कर आग पर पकाना, यानी कि चूल्हे पर रखना है किसी देचकी वगैरह में डालकर। तो इसको आप हल्की आंच पर पकाएं। जब आपका पानी अंदाजे के मुताबिक 2 से 2.5 किलो पानी रह जाए तो आग बंद कर दें। ठंडा होने के बाद पनीर डोडी और काकड़ा सिंगी इसको अच्छे तरीके से फिर मसल लें। मसलने के बाद आपने किसी मोटे कपड़े से पुन लेना है 2-3 मरतबा पानी को। इसी पानी में नाज़रीन आपने जो पुराना गुड़ है 2 किलो वो इसमें हल कर देना है और इसको फिर आपने पुन लेना है, क्योंकि कच्चा वगैरह होगा वो निकल जाएगा। फिर आपने नाज़रीन इसको आग पर पकाना है, हल्की आंच पर पकाएं। जब शरबत की तरह जो गाढ़ा पानी हो जाए समझ लें कि जो आपका शरबत तैयार है खांसी के लिए। इंशाल्लाह मैं कहता हूँ कि आपको पहली खुराक की बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। 7 दिन में कह सकते हैं मुकम्मल खात्मा हो जाता है इंशाल्लाह खांसी वगैरह रेशा बलगम का। इसको अगर पुराना मसला है तो कम से कम आप 2 से 3 हफ्ते इस्तेमाल कर लें, वरना 1 हफ्ते काफ़ी है इंशाल्लाह। जो बड़े मरीज़ हैं वो 2 चम्मच सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम को यानी कि पी लें खाने के 1 घंटा बाद। और खाने से 1 घंटा पहले जो मैंने आपको देसी एंटीबायोटिक कैप्सूल बताए वो खा लें पानी के साथ। और जो छोटे मरीज़ हैं यानी कि जो 18 साल के हैं वो भी 2 चमचे पी लें। जो 18 साल से ऊपर है वो भी 2 चमचे पी लें। जो 18 साल से कम उम्र के यानी कि 18 साल और 10 साल के दरमियान है वो 1-1 चमच सुबह दोपहर शाम पी लें। जो इससे कम उम्र वाले बच्चे हैं वो आधा चमच 3 वक्त उसको दे दें। इंशाल्लाह मेरा अल्लाह पाक आपको शिफा भी देगा। नाज़रीन 5 वक्त की नमाज़ पाबंदी के साथ पढ़ें, तौबा इस्तग़फ़ार करें। अल्लाह पाक ज़िंदगी में भी आपके लिए आसानियाँ पैदा करेंगे और इंशाल्लाह आखिरत में भी। साथ ही नुस्खा इस्तेमाल करें, खांसी रेशा बलगम से जान छुड़ाएं। नाज़रीन वीडियो को लाइक करके लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों को फ़ायदा मिल सके। नाज़रीन इस नुस्खे के और भी ज़्यादा फ़ायदे हैं और जो फ़ायदे हैं वो अगली वीडियो में बताऊँगा।
यानी कि इसके और भी मज़ों में ये इस्तेमाल हो जाता है। शुक्रिया नाज़रीन, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।